हेलो दोस्तों, मैं आपका अतुल भाई आ गया है न्यू वीडियो लेकर। पहले ये वीडियो देखिए। कौन है बे? हाँ भैया। भैया बहुत गर्मी है, कुछ ठंडा पिला देते हैं। तो रुको ला रहा हूँ। लेकिन एक सेकंड। ये लो भैया। भैया पानी तो और क्या चाहिए? स्प्राइट नहीं है? इस तरह की वीडियो में साउंड इफेक्ट कैसे लगाते हैं तो हम इस वीडियो में इसी की जानकारी देंगे। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर लिखना है माई इंस्टेंट्स। जैसे कि यहाँ से देख सकते हैं हमने लिख लिया माई इंस्टेंट्स लिख लिया है। इसके बाद आपको सर्च कर देना है। तो चलिए हम यहाँ से सर्च कर दिए हैं। इसके बाद यहाँ से माई इंस्टेंट्स के नाम से जो पहली वेबसाइट दिखाई देगी इसी वेबसाइट पर आपको क्लिक करना है। चलिए हम कर लें। इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स आ गए हैं। यहाँ पर कोई लिमिट नहीं है और ना ही किसी प्रकार का इस वेबसाइट पर पैसा देना पड़ता है। ये फ्री वेबसाइट है, जितना चाहे उतना साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं और अपने वीडियो पर लगा सकते हैं। यहाँ पर कोई भी पैसे नहीं लगते हैं। चलिए यहाँ पर हम सुनाई भी दे रहे हैं। तो सुनने के लिए यहाँ पर जो बटन के आइकन दिख रहे हैं यहाँ से, तो बस यहीं पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। चलिए हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर और बहुत सारे हैं, अलग अलग कैटेगरी के दिए गए हैं, देख सकते हैं। इसके बाद यदि आपको सर्च करना है साउंड इफेक्ट का, यदि आपको नाम पता है तो यहाँ पर सर्च का ऑप्शन आ रहा है। इस वाले ऑप्शन से आप सर्च कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमें फनी साउंड इफेक्ट चाहिए तो यहाँ पर सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ से देख सकते हैं हमने यहाँ से लिख लिया हिंदी फनी साउंड इफेक्ट। इसके बाद इतना लिख के आपको सर्च कर देना है। चलिए हम यहाँ से सर्च कर दिए। उसके बाद यहाँ पर जितने भी साउंड इफेक्ट आ चुके हैं ये सब फनी वीडियो के हैं। चलिए हम थोड़ा थोड़ा आपको सुनाकर दिखाई भी दे रहे हैं। ये वाला हमें साउंड इफेक्ट अच्छा लगता है, तब यहाँ से हम इसको डाउनलोड कर लेंगे। तो डाउनलोड करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पर जो नेम दिख रहे हैं इसी नेम पर आपको क्लिक कर देना है। चलिए हम नेम पर क्लिक कर दिए। इसके बाद आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं डाउनलोड MP3 का ऑप्शन आ रहा है, इसी ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। चलिए हम कर लें। तो यहाँ से देख सकते हैं डाउनलोड हो चुका है। ऐसे आप किसी भी साउंड इफेक्ट को अपने वीडियो की ज़रूरत के हिसाब से यहाँ से डाउनलोड करके लगा सकते हैं। ये वाला हमारा साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो चुका है MP3 में। अब चलिए हम आपको दिखाई भी दे रहे हैं। तो यहाँ से हम ये लर्क प्लेयर म्यूजिक वाला ऐप हम ओपन करते हैं। इसके बाद देख सकते हैं यहाँ से धूम धूम डेढ़ा वाला ये साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो चुका है। चलिए थोड़ा सा प्ले करके दिखाई दे रहे हैं। एक बार धोखा खा चुका हूँ, दोबारा नहीं खाऊंगा। भेजा ना मुझे। तो आप इस प्रकार से फनी वीडियो पर अपने हिसाब से साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके अपने वीडियो पर लगा सकें। तो तब तक के लिए इतना ही दोस्तों। यह वीडियो आपको कैसे लगी लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। यदि हमारे YouTube चैनल पर नए हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब, उसके साथ बेल आइकन जरूर दबा लें, जिससे न्यू वीडियो अपलोड कर सकूं तो आप तक वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंच सके।